हे फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को सीपीसीटी टाइपिंग से जुड़ी हुई इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। यदि आप लोग सीपीसीटी टाइपिंग के लिए ऑनलाइन कोई प्लेटफॉर्म देख रहे हैं तो आप एमपी टाइपिंग टेस्ट है उसे सर्च कर सकते हैं। मैं आपको बताती हूँ एमपी टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश, यदि इंग्लिश से करना है और या फिर हिंदी से करना है। जैसे हम हिंदी से कर रहे हैं, इंग्लिश से कर रहे हैं तो हम एमपी टाइपिंग टेस्ट करेंगे, इधर क्लिक करेंगे और ये इन्फॉर्मेशन हमें फिल करनी पड़ेंगी। जैसे आप अपना नाम, कोई पैराग्राफ, जितने भी पैराग्राफ है सब प्रीवियस ईयर रहेंगे। टाइम ड्यूरेशन देख सकते हैं 15 मिनट की। यहाँ पास आप टाइपिंग स्टार्ट करेंगे तो आपके सामने एक पैराग्राफ आएगा और उस पैराग्राफ को 15 मिनट के अंदर फिल करना है। ये 15 मिनट टाइमिंग जैसी होगी वो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पास अपना नाम लिख रही हूँ, मनीषा। पैराग्राफ यहाँ पास कोई सा भी शिफ्ट का अपन ले सकते हैं। टाइम ड्यूरेशन मैंने 15 मिनट रखा है। अब इधर टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट करने पे जैसे ये और जैसे एंटर करेंगे तो आ रहा है सर्च। तो हमने ए सही लिखा है तो ये हमारा पूरा ग्रीन दिख रहा है, और यदि ए गलत लिख जाता तो वो रेड पूरे सारे करेक्टर हो जाते। जैसे मैं सर्च पे यदि गलत लिख कर बताऊँ तो ये देखिए मैंने सर्च को गलत लिखा है ये, तो यहाँ पास सर्च रेड हो गया है क्योंकि मैंने गलत लिखा है। तो इस तरीके से आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिलेगी। आप टाइपिंग करके अपना टाइपिंग स्पीड देख सकते हैं और लास्ट में आपके सामने रिज़ल्ट भी होगा।